اهدنا الصراط المستقيم. قال الله عز وجل في القرآن الكريم والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا أشد حبا لله، صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. قبل اس کے کہ ڈاکٹر عبد الماجد صاحب کا بیان شروع ہو، تمام ہی حاضرین کا، سامعین کا، آڈینس کا ہم تہ دل سے استقبال کرتے ہیں، انہیں اہلن و سہلن و مرحبا کہتے ہیں، اور چند گزارشات آپ کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہیں، اگر اس پر عمل کریں گے انشاءاللہ تو بیان ہم اچھی طرح سن سکیں گے. سب سے پہلے تو اپنے مائکس کو میوٹ پر رکھیں اور کیمرا آف کر لیں، اور دھیان توجہ سے سنیں، عمل کی نیت سے سنیں. اب میں زیادہ طویل گفتگو نہ کرتے ہوئے قرآن کریم کی تلاوت کے لیے مولانا عبد الرحیم صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئے اور قرآن کریم کی تلاوت کرے. بلس کے معلم مولانا عبد الرحیم صاحب. اعوذ باللہ الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. شمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها لا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. ما شاء الله جزاكم الله. اب ہم بصد ادب و احترام علی جناب محترم ڈاکٹر عبد الماجد صاحب سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اپنے ملفوظات عالیہ سے ہم سب کو مستفید فرمائیں. ڈاکٹر عبد الماجد صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب کو رمضان کی پرخلص مبارکباد. ہمارا دین مکمل ضابطہ حیات ہے. اس ٹاپک کا سلیکشن جب ہوا تو یہ تھوڑا سا آڈ ٹاپک ہے، عام طور پہ اس کا ڈسکشن نہیں ہوتا، لیکن میں نے سوچا کہ آج میڈیا نے ہمارے دل و دماغ کے اوپر ایک گند جمع کر دیا ہے ہمارے غلط دیکھنے اور سننے کی وجہ سے. اس مقدس رشتے کے اوپر بھی سٹرین آیا ہے، اور شادی کے نام سے آج نوجوان کترانے لگے ہیں کہ ایک بوجھ محسوس کر رہے ہیں، اس کو ڈیلے کرنا چاہتے ہیں اور اوائڈ کرنا چاہتے ہیں. دین نے اس کو ایک خوبصورت رشتہ بنایا تھا. تو آئیے اسلامک پرسپیکٹیو میں لو کا کیا مطلب ہے، خاص طور پہ شادی شدہ لوگوں کے لیے، اس کو ہم تھوڑا سا کھولنے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے، اور انسان جو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، انسان کے اندر دو وڈ، یہ انسان جو ورڈ آیا اس کا بیس میں اگر ہم جائیں گے تو یہ انس سے آیا ہے، انس یعنی محبت. انسان اشرف المخلوقات اس لیے بھی ہے
कि उसके अंदर मोहब्बत का मादा अल्लाह ताला ने रखा है। और नसीहा से भी आता है, यानी भूलने वाला इंसान। वाकई में हम लोग जल्दी सब चीजें भूल जाते हैं, इसलिए बार बार याद दहाने की जरूरत रहती है, इसलिए इस किस्म की मीटिंग अरेंज की जाती है, इसका रिमाइंडर होते रहे, बार बार इसकी याद दहानी होते रहे। अल्लाह ताला ने हमको बेशुमार नेमतों से नवाजा है, अगर हम शुमार करना चाहें तो गिन नहीं सकते, काउंट नहीं कर सकते। हदीस का भी मफहूम है कि अगर आप गिनना चाहें तो नहीं गिन सकते हैं। लॉकडाउन में हमको हम नेमतों की कदर हो रही है। ये फैमिली जो मिली है वो भी बहुत बड़ी नेमत है, दोस्त अहबाब मिले हैं, अल्लाह ताला ने प्यार का मादा जो डाला है, लव का मादा डाला है, वो भी अल्लाह की बड़ी नेमत है। थोड़ी देर के लिए सोचे, अगर अल्लाह ताला उस चीज को निकाल दे, मोहब्बत को निकाल दे, तो क्या होगा। चुनांचे हम देखते हैं कि बहुत सारे जानवर होते हैं, जैसे शेर है, सांप है, ये अपने बच्चों को खुद निगल लेते हैं। अल्लाह ताला ने मोहब्बत का मादा उनके अंदर से निकाल दिया, क्या होता था, अपने बच्चों को खुद खा लेते थे। बहुत सारे ब्लैक विडो जैसे होती है या प्रेइंग मैंटिस है, ये अपने स्पाउस यानी पार्टनर को ही खा लेते हैं, ये खत्म कर देते हैं, क्योंकि मोहब्बत का मादा निकल गया है। दीन इस्लाम एक कंप्लीट मजहब, कंप्लीट गाइडेंस है इंसान के लिए। अल्लाह ताला ने सूरह अल माईदा में वर्स नंबर 3 में फरमा दिया कि आज हमने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन कामिल कर दिया और अपनी नेमतें तुम पर पूरी कर दी और तुम्हारे लिए इस्लाम को दीन पसंद किया। अगर कामयाब होना चाहते हैं तो दीन के ऊपर अमल करना पड़ेगा। अल्लाह ताला ने जो चीजें बनाई हमारे लिए वो बहुत ही खूबसूरत बनाई है, चुनांचे अल्लाह की जात बड़ी खूबसूरत है, इसलिए हमको अल्लाह से मोहब्बत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी खूबसूरती की इंतहा है। जब हमारे हमदनी भाइयों से मुलाकात करते हैं तो उनके जो तौर तरीके हैं वो देखने के बाद हमको एक अजीब कैफियत महसूस होती है और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ताला तूने हमको दीन कितना खूबसूरत दीन दिया है कि हमारी हर चीज में रहबरी है, कि अल्लाह ताला ने दुनिया हमारे लिए खूबसूरत बनाई, ये रिश्ते नाते खूबसूरत बनाए, अल्लाह ताला ने जन्नत अपने हाथों से जन्नतुल फिरदौस को बनाया है, वो खूबसूरती की इंतहा है। और सबसे आखिर में जो नेमत मिलेंगी अल्लाह का दीदार, वो सबसे खूबसूरत होगा। ये सब चीजें खूबसूरत अगर बनाना है तो एक शर्त लगा दी अल्लाह ताला ने, तबारक अल्लज़ी में बता दिया, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, जो मौत और जिंदगी को पैदा किया ताकि तुम्हारी आजमाइश करे, ताकि तुम में से कौन बेहतरीन अमल करके आता। यानी अगर हमारे अमाल खूबसूरत होंगे तो ये सारी चीजें खूबसूरत हो जाएंगी। तो जैसे मैंने फरमाया, दीन सिर्फ ईमानियात और इबादात का नाम नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जिंदगी के अंदर दीन आ रहा है, लेकिन कुछ ईमानी बातें हमको करना आ गया, इबादात की लाइन से कुछ चीजें हमारे अंदर आ गई, नमाज, रोजा, हज, ज़कात, लेकिन अखलाकियात का मामला, मामलात, माशरत, इन सब से हमारी जिंदगी भी खाली है, इसका डिस्कशन भी नहीं होता। तो ये कदम उसकी तरफ है। सबसे पहले अल्लाह ताला ने जो प्यार, मोहब्बत, लव बनाया है वो उसकी अपनी जात के लिए और अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। सबसे पहले अल्लाह की जात से हमको मोहब्बत होना चाहिए और ये हुक्म फितरी है। हम फितरी तौर पे अपने अल्लाह से, अपने खालिक और मालिक से मोहब्बत करते हैं, फितरी तौर पे अपने माँ बाप और बच्चों से, अपने कारोबार से, तिजारत से और पैसे से मोहब्बत करते हैं, ये फितरी तौर पे। और यानी आपको कोशिश करके मोहब्बत लाना पड़ती है, वो हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत। तो सबसे पहले मोहब्बत तो अल्लाह से है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है। हदीस कुदसी फरमाया, बड़ों से सुना, अल्लाह ताला गोया फरमा रहे, ऐ मेरे बंदे, तू मुझे अपना महबूब बना ले तो क्या होगा कि महबूब से जुदाई का गम कभी नहीं होगा। मेरे अलावा जिस किसी को महबूब बनाएगा तो उसे एक दिन जुदा होना पड़ेगा, और महबूब से जुदाई का गम बहुत ज्यादा होता है। हमारे पास पेशेंट आते हैं, काले जान सर में क्यों दुख रहा है, कि बेटा तेरे चचा का 40 साल का साथ था, 50 साल का साथ था, अचानक चले गए,
अब वो जुदाई बर्दाश्त नहीं हो रही। हमको महबूब तो सिर्फ अल्लाह को बनाना है, अल्लाह की जात को बनाना है, ताकि महबूब से जुदाई कभी भी ना हो। अल्लाह ऐसा महबूब है जिससे कोई जुदाई नहीं होगी। अल्लाह हमारी शहरत से ज्यादा करीब है, हम अकेले कभी नहीं होते, अल्लाह साथ में होता है। मौत के वक्त अल्लाह का गैबी निजाम और साथ में हो जाएगा, खबर के गड़े में जाने के बाद अल्लाह ताला का गैबी निजाम पूरा सामने आ जाएगा, हशर के मैदान में अल्लाह का अर्श नजर आ जाएगा और आखिर में अल्लाह ताला अपना दीदार है। ये ऐसा महबूब है जिससे दिन ब दिन और करीब गुरबत होती जा रही है। इसी तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी मोहब्बत, जब तक कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमको अपनी जान से ज्यादा मोहब्बत नहीं होगी, हम कामिल ईमान तक नहीं पहुंच सकते। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह की बहुत सारी निशानियां हैं जिनके ऊपर गौर और फिक्र करने से हमको उसकी पहचान होती है, और उसमें से ये कि उसने तुम्हारे लिए तुम्हारी ही जिन से औरतें पैदा की, यानी फ्रॉम यू फॉर यू मर्द और औरत बनाए गए ताकि तुम उनसे सुकून हासिल कर। आज माहौल इतना खराब हो गया कि एक औरत ये कहने पे मजबूर हो गई कि डॉक्टर साहब घर में दिल नहीं लगता, भाग जाने को दिल बोलता है, और मर्द ये करता है कि दिन भर तो कैसे भी निकल जाता है, घर जाते वक्त बिल्कुल बेचैनी होती है, जाने को दिल नहीं बोलता, ऐसा लगता है कि बाहर ही घूमते रहे। जो सुकून के लिए रिश्ता अल्लाह ताला ने दिया था वो रिश्ता पूरा पामाल हो गया, इसके लिए सुकून गारत हो गया। ये तसव्वुर था हमारा घर का, घर जो है वो गारे मिट्टी से नहीं बनता, घर खूबसूरत फैब्रिक से बनता है, और वो फैब्रिक लव और मोहब्बत का फैब्रिक है। कि ये हम इतनी मशक्कत से अपना घर बनाते हैं, वो फिजिकल घर तो बन जाता है लेकिन वो सोने चांदी का भी बन जाए और उसमें अगर मोहब्बत के रिश्ते को जो मजबूती ना हो तो वो सुकून का घर नहीं बन सकता। इंग्लिश में लव का तो एक ही वर्ड है, लव। अब वो एक मर्द या औरत से भी हो सकता है, पैसे से हो सकता है, अपनी डिग्री से हो सकता है, और किसी चीज से भी हो सकता है, लेकिन अरबी में अहले इल्म हजरात बताते हैं कि 10 वर्ब्स यूज हुए हैं लव के लिए। रहमा भी है और हुब भी है, मोहब्बत, हुब मतलब दाना, वो मोहब्बत जो बढ़ती ही चली जाए, जब दाना जमीन के अंदर डालते हैं तो एक दाना 700 दानों को उगाता है, वो बढ़ती जाने वाली मोहब्बत। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हबीब का नाम दिया गया, वो रहमा भी है। लेकिन ये लव जो हस्बैंड और वाइफ के बीच में होता है, इसके लिए अल्लाह ताला ने जो वर्ड यूज किया है वो मवद्दा है, और उसका मतलब क्या है कि सैक्रिफाइसिंग योर हैप्पीनेस टू मेक अदर्स हैप्पी, अपनी खुशी को कुर्बान करके सामने वाले को खुश करना, ये वर्ड यूज हुआ है मवद्दा हस्बैंड एंड वाइफ के लिए। अल्लाह ताला सूरह आज़ाब में वर्स 21 में फरमा रहे हैं कि हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूप में आपको एक आइडियल नमूना दिया है ताकि तुम उस नमूने के ऊपर अमल करके कामयाबी को पा सके। और अल्लाह ताला आले इमरान में सूरह वर्स नंबर 31 में फरमा रहे हैं कि अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह तुमसे मोहब्बत करे तो तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामिल इत्तेबा करो। हमारे लिए कोई चीज दीन और दुनिया अलग नहीं है, मुसलमान और ईमान वाला दुनियादार नहीं होता, उसकी हर चीज दीन हो सकती है बशर्ते कि वो सही तौर पे वो करने वाला बने। और सही तरीका किसका है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सही तरीका है। हदीस में आता है जिसका मफहूम है कि तुम में से बेहतरीन इंसान कौन है? तुम में से बेहतरीन इंसान वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा रहे, अपने अहलो अयाल के साथ रहे। तुम में से वो औरत, वो खातून सबसे अच्छी है जो अपने शौहर के साथ और अहल खाना के साथ अच्छी रहे। कई बार हमारे दिल में ये बात आती है कि अल्लाह के नजदीक मेरा मर्तबा क्या होगा, तो जान लें कि जो मर्तबा आपके घर वालों के नजर में आपका है वही मर्तबा अल्लाह की नजर में आपका है। मैं दिन भर सबसे हंस खेल करके बात करूं, सबसे मुस्कुरा के बात करूं, लेकिन जैसे ही मैं घर पे पहुंचूं तो बीवी से गुस्से के लहजे में बात करूं, ये इंसान अच्छा नहीं हो सकता। ये अंदर से मुनाफिकत वाली फितरत है कि बाहर तो बहुत मुस्कुरा के मिलता है लेकिन घर में एकदम गुस्से वाला होता है, ऐसे लोगों पर गुस्सा करता है जो बेचारे बेबस होते हैं, जिनका बस नहीं है और उनके ऊपर गुस्सा होता है। तो एक किताब मैंने पढ़ी जहां से मैंने ये सब चीजों को लिया, और उसमें कोई सब चीजें इस्लामी तरीके पे, बहुत सारी किताबें आजकल लिखते हैं, वेस्टर्न मीडिया लिखते हैं, इंग्लिश में लिखते हैं,
लेकिन वो सब कंटेंट्स इस्लामिक होते हैं। तो उन्होंने कहा कि लव के 5 लैंग्वेजेस होते हैं, उनकी जबानें होती हैं। वर्ड्स ऑफ अफर्मेशन यानी अल्फाज से तस्दीक करना, सदाकत, तस्दीक करना कि भाई ये सही है। दूसरा क्वालिटी टाइम, तीसरा एक्ट्स ऑफ सर्विस यानी डे टू डे के जो काम रहते हैं, घर के घरेलू काम रहते हैं उसके अंदर हाथ बटाना। चौथा रिसीविंग गिफ्ट्स, हदाया देना। और पांचवा ऑफ कोर्स फिजिकल टच। इसमें से हम में से तकरीबन हम में से हर एक ये पांचवी लैंग्वेज के बारे में सोचता है कि फिजिकल टच का मतलब ही लव है। ये सब चीजें लव के हिस्से में आती हैं। अगर ये चारों चीजें बेहतरीन हैं तो पांचवी चीज भी बेहतरीन होगी। वर्ड्स ऑफ अफर्मेशन, आई लव यू, ये बहुत डिफिकल्ट वर्ड हो जाता है, खासतौर पर शादी के बाद। शादी से पहले जो इल्लीगल है, जिसका तसव्वुर नहीं है, उसमें तो बड़ी जोश खरोश से ये वर्ड यूज होते हैं, लेकिन शादी के बाद जब सही में रोमांस शुरू होता है, लव शुरू होता है, तो उस वक्त ये वर्ड्स नदारत हो जाते हैं, आदमी के मुंह पे आना मुश्किल हो जाता है। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला ना पूछा करती थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, हाउ इज योर लव फॉर मी, आपका प्यार मेरे लिए कैसा है? और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, लाइक अ टाइट नॉट, मजबूत गांठ की तरह है। औरतों की खुसूसियत एक होती है, ये एक औरत को हमेशा आदत रहती है बार बार तस्दीक करने की उसके लव के बारे में, प्यार के, मोहब्बत के बारे में। इसलिए हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा बार बार पूछती थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आज ये गांठ कैसी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, बड़ी मजबूत। तो एक मरतबा बोलने से नहीं होता, अफर्मेशन करने की जरूरत होती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से पता चलता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जोक भी कर लेते थे अज़वाज मुतहररात के साथ, और उनके निकनेम्स भी देते थे, पेट नेम्स भी देते थे। जैसे हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाम दिया था हुमैरा, उम्मे अब्दुल्ला या आयश। एक जिंदगी बताई थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रहमतुल्लिल्ला आलमीन बना करके गए, बनाकर अल्लाह ताला ने भेजा है उनको। नबुवत की इतनी भारी जिम्मेदारी है, सहाबा की तरबियत की जिम्मेदारी है, ये सब काम उसके बावजूद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वक्त है फैमिली को देने के लिए। एक सहाबी ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको सबसे ज्यादा मोहब्बत किससे है? कहा कि आयशा से। तो वो थोड़े से उन्होंने अपने आप को अकॉर्ड महसूस किया, क्योंकि ये आंसर एक्सपेक्टेड नहीं था। अरब का जमाना वो जमाना था कि बीवी के बारे में प्यार की बात करना तो उनके लिए मर्दानगी की बात के खिलाफ था। सिडो मैशो जो कल्चर रहता उस टाइप का कल्चर था। तो बीवी का तस्करा करते हुए भी वो शर्माते थे या उनको कमीपन का एहसास होता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया आयशा का, पूछने वाले ने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा पूछने का मकसद वो नहीं था, मैं ये पूछना चाहता था कि मर्द हजरात में, आदमियों में आपको किससे ज्यादा मोहब्बत है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या जवाब दिया? उसके फादर से यानी आयशा के बाप से यानी हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु का नाम नहीं लिया, बल्कि ये कहा कि उसके वालिद से मुझे मोहब्बत। हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा की उम्र कम थी, स्टोरीज सुना करते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक दूसरे को सुनाया करते। उसमें 12 स्टोरीज एक दूसरे को सुनाते थे। उसमें एक स्टोरी थी अबू ज़ारा और उम्मे ज़ारा की। ये स्टोरी जब भी हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला सुनाती थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते कि आए आयशा, मेरी और तेरी स्टोरी अबू ज़ारा और उम्मे ज़ारा की तरह है, लेकिन सिर्फ एक फर्क है कि आखिर में अबू ज़ारा ने उम्मे ज़ारा को तलाक दे दिया, मैं तुझे कभी तलाक देने वाला नहीं। आमतौर पे औरतें क्या सवाल करती हैं? मैं कैसी दिख रही हूँ, खाना कैसा पका है, डिश कैसा। वो आहिस्ता से इंतजार में रहती है कि अप्रिसिएशन के वर्ड आते हैं क्या, कुछ मेरा वजन तो नहीं बढ़ गया, मेरे को कौन से कपड़े पहनना है, शादी में जाना है, यहाँ जाना है, उधर जाना है, इधर जाना है, कौन से अक्सर आदमी को, मर्द हजरात को ये क्वेश्चन से इरिटेबिलिटी आती है, मेरे से क्या पूछ रहे हैं, जो पहनना है पहनो, जो करना है करो। लेकिन ये एक लव की लैंग्वेज है जो बहुत स्ट्रांग रहती है औरतों में। थोड़े से वर्ड अप्रिशिएटिंग वर्ड्स उसके लिए, उसके कॉन्फिडेंस को बढ़ाने के लिए बहुत ज्यादा। जैसे एक डिश बनती है तो आहिस्ता से वो कभी कभी पूछती नहीं, लेकिन देखते रहती है कि क्या रिएक्शन आता है।
क्या बोलते हैं, कैसी पक्की है क्या नहीं, और जब तारीफ करते हैं तो उसका वसूल ले जाता सारी मेहनत, लेकिन मर्द हजरात तारीफ नहीं करते। एक साहब ने सुना, मौलाना बोला कि भाई तारीफ किया करो उसके खाने की। अब उन्होंने सोचा कि आज तो जाके मैं तारीफ करूंगा। अब जैसे खाना खाया तो बहुत तारीफ करना शुरू कर दी, तो उनकी बीवी को तो और भी गुस्सा आया, गुस्से से देखने लगी तो बोले कभी जिंदगी में तुमने तारीफ नहीं किया और आज उस वक्त तारीफ कर रहे हैं जब बाजू वाले से खाना आया, तो ये डिश बाजू वाले ने बनाया और उसकी तारीफ हो रही है। तो कहीं एक टैग लगा हुआ था, दिल बराए फरोख्त कीमत एक मीठा बोल। एक मीठा बोल इंसान की जिंदगी को बदल देता है। ये जबान हमारी सही हो जाए। मार्क ट्वेन एक इंग्लिश राइटर है, उसने कहा कि आई कैन लिव फॉर 2 months ऑन अ गुड कॉम्प्लीमेंट। एक अच्छे कॉम्प्लीमेंट पर मैं 2 महीने तक जिंदगी गुजार सकता हूँ। यानी इसकी अहमियत कितनी है एक कॉम्प्लीमेंट देने की, किसी की तारीफ एप्रिशिएशन करने की, कि उससे उसका दिन बदल जाता है, उसकी जिंदगी के अंदर का कॉन्फिडेंस चेंज हो जाता है। लेकिन ऑफकोर्स बात करते वक्त टोन बहुत इंपॉर्टेंट है। जो बात करते हैं कंटेंट से ज्यादा कई बार टोन इंपॉर्टेंट रहता है। कई बार हम टोन ऐसा यूज करते हैं कि तारीफ बज़ाहिर वर्ड तारीफ के होते हैं लेकिन टोन ऐसा रहता है जैसा उसका इंसल्ट कर रहे हो, इसलिए टोन बहुत इंपॉर्टेंट है। निगेटिव वर्ड्स बिल्कुल नहीं होना चाहिए, हमेशा तारीफ करना चाहिए, रियलिस्टिक नहीं होना चाहिए। इसलिए कहा गया है कि छोटे छोटे थोड़े सी लाइज यानी झूठ भी हस्बैंड एंड वाइफ के बीच में अलाउड है। ठीक है अगर हस्बैंड इतना खूबसूरत नहीं है लेकिन कपड़े पहनने के बाद तो अगर पूछ रहा है कि मैं कैसा लग रहा हूँ तो बहुत अच्छा, माशाल्लाह बहुत अच्छे लग रहे हैं। अब वाइफ वो भी अच्छी क्यों नहीं लगती है, उसका वजन बढ़ जाता है, उसके अंदर फिजियोलॉजिकल चेंजेस आते हैं और उसकी वजह भी तुम ही होते हो कि तुम्हारे बच्चों की वजह से उसकी बॉडी चेंज हो गई। वो फिजियोलॉजिकल चेंज है, उसको एक्सेप्ट करना चाहिए, यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट ऑल्सो। हाँ लेकिन वो आंखें खराब हो गई, नज़र खराब हो गई, रात दिन फहश चीज़ों के अंदर लगा हुआ, तो ये चीज़ें अच्छी नहीं दिख रही। हमेशा प्रेज करना चाहिए, थोड़े से झूठ बोले तो भी अलाउड है। और सार्केज्म जो बोलते हैं कि तंज, ये बहुत ही खतरनाक चीज़ है। और मर्द के लिए खासतौर पे फाइनेंशियल मैटर में अगर तंज औरत करे तो उसके लिए बहुत ही डेट्रीमेंटल और ख़तरनाक साबित हो सकता है। बहुत सारी औरतों के अंदर एक उनका नेचर रहता है कि फरमाइश करते रहे, कंपेयर करते रहे कि देखो बाजू वालों से ये है, उसकी तनख्वाह कम रहती है, उसके हालात रहते हैं, उसमें जो भी वो बेस्ट कर सकते हैं उसका हिस्सा बन करके उसको इनकरेज करने के बजाय वो तंज करते हैं। देखो बाजू वालों ने तो इतना बड़ा घर बना लिया, उनके पास तो गाड़ी आ गई, तुम्हारे पास तो कुछ नहीं, वही फटीचर हालत है। ये तंज बिल्कुल अच्छा नहीं है, एक रिलेशन को पूरा खराब करने वाला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टिकट देखिए, नॉक करके आते थे अपने घर में, अपने बेडरूम में भी नॉक करके जाते थे, सलाम करते थे, स्माइलिंग वेलकम। अब बीवी वेलकम करे स्माइल करके, हस्बैंड स्माइल करके वेलकम करे, अपना काम थोड़ी देर के लिए रोक दें, खाना पकाना थोड़ी देर के लिए आ जाए, हस्बैंड आया है इसके लिए। नीट एंड क्लीन रहना बहुत जरूरी है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोसा देते थे, सलाम करते थे। यहाँ माहौल इतना खराब हो गया कि ग्रास इज ऑलवेज ग्रीनर ऑन द अदर साइड, हमेशा दूसरे साइड की घास हमको अच्छी लगती है, क्योंकि हम उस नजर से नहीं देखते। हर एक के अंदर अल्लाह ताला ने अच्छा ही रखी है। आपके स्पाउस के अंदर, आपके हस्बैंड वाइफ के अंदर 5 खराबियां होंगी तो 5 अच्छाइयां भी हैं, देखने की जरूरत है। यहाँ तो ऐसा है कि अगर 9 अच्छाइयां हैं तो वो पूरी नजरअंदाज हो जाती है, 1 खराबी सामने आती है और उसी के बारे में तज़किरा होता है। मॉडेस्टी इज गॉन, इसलिए फरमाया गया कि अपनी आंखों को नीचे करें मर्द और औरत दोनों भी, क्योंकि जिंदगी का सच्चा प्यार और मोहब्बत तो शादी के बाद और निकाह के बाद शुरू होता है। यहाँ तो ऐसा होता है कि निकाह के बाद सारा ये खत्म ही हो जाता है, वो बदनजरी की वजह से, टीवी और मोबाइल की वजह से। इसलिए किसी ने कहा कि हलाल को डिफिकल्ट कर देंगे तो हराम इजी हो जाएगा। हलाल इतना डिफिकल्ट कर दिया हमने कि हराम इजी हो गया। हस्बैंड और वाइफ के बीच में सबसे इंपॉर्टेंट जो रिलेशन है वो फेथ और ट्रस्ट वाला है। इसलिए खातून ने मुझसे पूछा था कि मेरे हस्बैंड का मोबाइल महरम है या ना महरम। मैंने कहा कि ये कैसा सवाल,
तो कहने लगी कि डॉक्टर साहब मैं मेरे हस्बैंड को तो छू सकती हूँ लेकिन उनके मोबाइल को नहीं छू सकती। गोया वो मेरे लिए नामहरम हो गया क्योंकि वो फेथ और ट्रस्ट नहीं है। हस्बैंड क्या देखता है, वाइफ क्या देखती है, उसके क्या क्या फीड्स हैं, क्या चैटिंग हो रही है, क्या बात हो रही है, इसमें ट्रांसपेरेंसी नहीं है क्योंकि अंदर कहीं ना कहीं चोर बैठा हुआ है। तो ये फेथ और ट्रस्ट की ट्रांसपेरेंसी हस्बैंड वाइफ में होना बहुत जरूरी है। विलिंगनेस टू एक्सेप्ट द मिस्टेक इज वेरी इंपॉर्टेंट। एक दूसरे के ऊपर ब्लेम करना तो बहुत आसान है और हर आदमी को ऐसा लगता है कि मेरी गलती नहीं है, सामने वाले की गलती। एक हाथ से ताली नहीं बजती, दोनों हाथ से बजती है। तो हो सकता है मिस्टेक दोनों तरफ से 50-50% हो, या 60 और 40 ले लो, या 70 या 30, बहुत रेयरली 90 और 10 होता है, और 100 और 0 तो कभी भी नहीं होता। लेकिन हर आदमी को लगता है, हस्बैंड को लगता है कि उनकी गलती है। मैं पूछता हूँ कि हस्बैंड से जब पूछते हैं, बीवी अगर पेशेंट है तो उसके बारे में पूछते हैं कि भाई क्या ये खातून थोड़ी सी चिड़चिड़ी हो गई है, तो हस्बैंड बिल्कुल बोले बहुत चिड़चिड़ा पड़ी। तो वाइफ एक दो मिनट के बाद बोलती है, डॉक्टर साहब क्या पूछते हैं बोलो, उनको तो बात खूब बात करे कि काम करके आते चिड़ करके आते उल्टी बात करते हैं, बात करे कि टांट रहता उसमें, प्यार और मोहब्बत की बात तो जैसे भूल ही गए। आई एम सॉरी, ये फ्रेज बहुत डिफिकल्ट है खासतौर पे हस्बैंड के लिए। इसलिए कुरान ने बेहतरीन नुस्खा बताया है क्योंकि अगर किसी की गलती हुई तो उसको माफ कर दो और भूल जाओ उसको। इसके मफहूम में बताया कि अगर कोई गलती हो, मिस्टेक हो, तो उसके ऊपर मिट्टी डाल दो, यानी उसको कवर कर दो, और सिर्फ मिट्टी डाल के ऐसे ही छोड़ दो मत, क्योंकि मिट्टी अगर डालें तो आने जाने वाले सब पूछेंगे भाई यहाँ क्या गंदगी थी जिसके ऊपर मिट्टी डाली गई है। तो मिट्टी डाल के उसको छोड़ो मत, बल्कि उसको साफ कर दो। और तीसरा क्या करो, उसको दिल से माफ भी कर दो, उसके ऊपर एहसान भी करो। मिट्टी डालो, साफ करो और एहसान करो। हर रिश्ते में ये होना चाहिए, लेकिन खासतौर पर हस्बैंड और वाइफ के रिलेशन में ये बहुत इंपॉर्टेंट। और सबसे खतरनाक जो चीज उसके आड़े आती है वो इंसान का ईगो है, तकब्बुर। मैं सॉरी क्यों बोलूं, मैं मर्द हूं। मर्द का ईगो बहुत ज्यादा रहता है, ये ईगो को छोड़ना पड़ेगा तो घर जन्नत का नमूना बनेगा, और ईगो अगर साथ में रखेंगे तो जहन्नम की तपती हुई आग बनेगी। चाहे एयर कंडीशन ऑन हो सब हो, रातों की नींद हराम हो जाएंगी, बेचैनी और बेसुकूनी घर में आ जाएगी, और यह सब शैतान का काम रहता है। शैतान आहिस्ता से जहर डालता है। शैतान जो है शाम में जब उसकी मजलिस लगती है समंदर के किनारे, तो सब शतुंगड़ों से पूछता है कि तुमने क्या किया, तुमने काम क्या काम किया है दिल में। एक लंगड़ा शैतान जो आखिर में बैठा रहता है वो बोलता है, मैंने जब पूछा जाता है कि तुमने काम क्या किया, कहा कि मैंने एक हस्बैंड और बीवी के बीच में झगड़ा लगाया। कहा कि शाबाश शाबाश, तू है मर्द मुजाहिद, तू सामने आ, तूने वाकई में काम किया। क्योंकि हस्बैंड वाइफ के जब झगड़े होते हैं तो उसके सबसे ज्यादा खमियाजा बच्चों को भुगतना पड़ता है और पूरे खानदान के ऊपर उसका असर होता है। इसलिए मिसाल दी गई है हस्बैंड और वाइफ की, चांद और सूरज की। चांद अपना काम करते रहे, सूरज अपना काम करते रहे, तो बच्चों की शक्ल में चांदनी घर में नजर आएंगे, तारे झिलमिलाएंगे। और अगर चांद मुदाखलत करे सूरज के काम में, सूरज मुदाखलत काम करे चांद के काम में, तो फिर तारे नहीं दिखेंगे, तारे नहीं झिलमिलाएंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसको समझना। अल्टीमेटली एक इंसान को, एक मर्द को क्या चाहिए, वो रेस्पेक्ट चाहिए, और एक औरत को लव और प्यार चाहिए। अगर ये दो चीजें मिल गई, इंसान को, मर्द को एक रेस्पेक्ट औरत की तरफ से मिल गया, वो भी रेस्पेक्ट करे, और खानदान में भी रेस्पेक्ट को बचा कर रखना ये उसकी वाइफ की बीवी का काम, खानदान में उसका रेस्पेक्ट बचाना। और एक औरत चाहती है कि उसकी तारीफ हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में कहा कि मैं सबसे ज्यादा मोहब्बत आयशा से करता हूँ, तो हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उस वक्त सामने बैठी हुई नहीं थी, लेकिन पता था कि ये बात पूरे शहर में फैलेगी और हजरत आयशा तक भी पहुंच जाएंगी। जब उनको ये बात पहुंचेगी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे सबसे ज्यादा मोहब्बत करते, तो कितनी खुशी होगी। दूसरी चीज जो लव की लैंग्वेज है वो क्वालिटी टाइम है, नॉट द क्लॉक टाइम। हाँ, कई मर्द हजरात ये बोलते हैं कि मैंने 5 बजे में घर आ जाता हूँ तो
तो तकरीबन 9 घंटे तो मैं काम पे लग जाते हैं, 8 घंटे ड्यूटी के, 1 घंटा जाना आना, और तकरीबन 15 घंटे मैं घर में रहता हूँ, इससे ज्यादा वक्त मैं क्या दूँ। लेकिन हम उसको एनालाइज करेंगे तो उसमें से 10 मिनट भी आप बीवी को नहीं दे रहे। विमेन को अटेंशन चाहिए। प्रोफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर दिन, हर सिंगल दिन क्वालिटी टाइम देते थे अपनी फैमिली को। अभी लॉकडाउन में तो इतना क्वालिटी टाइम मिल रहा है कि औरतें भी परेशान हो गई कि ये बला घर से कब निकली। तो अगले 5 साल भी अगर ज्यादा टाइम नहीं दी तो भी चल जाता इतना क्वालिटी टाइम। लेकिन दूसरा पहलू ये भी है कि घर में बहुत झगड़े भी शुरू हो गए हम, क्योंकि बस दिन भर बैठे हुए हैं। बेचारी, उसको तो लॉकडाउन से कुछ फर्क नहीं पड़ा, बल्कि उसको तो फरमाइश बढ़ गई, ये बना के दो, ये बना के दो, घर में दिन भर टक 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 चालू है। तो डोमेस्टिक वायलेंस भी बढ़ गया, और ये भी खबरें आ रही हैं कि डिप्रेशन टेंशन भी बढ़ रहे हैं, हस्बैंड और वाइफ का रिलेशन ज्यादा स्ट्रेन हो रहा है। अल्लाह हमारी सबकी हिफाजत फरमाए। तो वो क्वालिटी टाइम औरत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। यू हैव टू फिल द इमोशनल टैंक। एक टैंक है जिसमें आपको डिपॉजिट करते रहना है, तो आप विड्रॉ कर सकते हैं। हर दिन कई बार आपको डिपॉजिट करना है, एक लव्स, एक नजर, एक टच, एक गेस्चर, एक कॉल, एक SMS, एक आपका हॉस्पिटल से और ऑफिस से एक SMS बीवी को, या एक कॉल कर दें, बस कुछ नहीं, खैर खबर के लिए, कैसी हो, उसका दिन हो गया। तो ये बार बार जब डिपॉजिट करेंगे तो विड्रॉ भी कर सकेंगे। अगर टैंक में डिपॉजिट ही नहीं कर रहे तो विड्रॉ क्या करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्वालिटी टाइम दिया। एक कारवान में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के साथ, सहाबा से कहा कि आप आगे निकल जाइए, हमको अलाइदगी में वक्त चाहिए, और रेस लगाए, दौड़ लगाई। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा हल्के फुल्के बदन की थी, आगे निकल गए। फिर कुछ साल के बाद फिर से दौड़ लगाई। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का जिस्म थोड़ा सा भारी हुआ था उस वक्त, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जीत गए, कहा कि अब बराबरी होगी। ये वक्त, ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत है, हमने कब अदा किया? हमने तो बस नमाज, रोजा और दिखने वाली चीज, एक्सटर्नल अपीयरेंस, इसको दीन समझा, इसको दीन नहीं समझा। इससे अलग दूसरा एग्जांपल, हबशा से एक्रोबैट्स आए थे और मस्जिद नबवी में वो अपने करतब दिखा रहे थे। हज़रत आयशा ने कहा कि मुझे भी देखना है। अब मस्जिद नबवी में जाने के लिए 2 दरवाजे, एक आम दरवाजा, एक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अलग वाला प्राइवेट दरवाजा। वहां पूरे सहाबा खड़े होकर के तमाशा को देख रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरवाजा खोला, दरवाजे में खड़े हो गए, सहाबा पूरे हट गए। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा आपसे हाइट में कम थी, अपने पैरों के टोज के ऊपर खड़ी हुई और अपनी ठुड्डी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे पर रखा और देखती रही। अब तक देखा जब तक कि उन्होंने खुद ने नहीं कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब मेरे पैर में दर्द हो रहा है, बस जलेंगे। और बाद में फरमाती भी हैं कि मैं तो देख रही थी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब तक मेरा इंतजार करते हैं, कब तक दिखाते हैं। क्या वो बोलते हैं कि जब चलो आयशा, अब जाना है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं कहा। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने कहा कि पैर में दर्द हो रहा है, अब चलना है। हमको दिखाया गया है कि क्वालिटी टाइम इसको बोलते हैं कि इतना हमारा क्वालिटी टाइम तो ये है कि हम साथ में भी हैं लेकिन दूर भी बिल्कुल नहीं। और ये मोबाइल का फितना जो आया है उसकी वजह से तलाकों के रेट बढ़ रहे हैं, और किस किस किस्म की फ्लर्टनेस और बेहयाई आज उम्मत के अंदर हो रही है, और एक दलदल के अंदर हम फंस रहे हैं। इट्स ऑल अबाउट अटेंशन। कई बार वाइफ आती है, कुछ प्रॉब्लम लेकर आती है, उसको सॉल्यूशन नहीं चाहिए होता है, सॉल्यूशन उसको मालूम है, कैसे करना है उसको मालूम है, लेकिन शी जस्ट शी गेट्स कंफर्ट थ्रू हर टॉकिंग, बात करना रहता है, सिर्फ डिस्कशन करना रहता है, 100% अटेंशन है। आप टीवी की तरफ देख रहे हैं, रिमोट चेंज कर रहे हैं, हाँ हाँ हाँ, यस यस, मोबाइल को सर्फ कर रहे हैं, यस यस यस, उसकी तरफ देख भी नहीं रहे हैं और वो बोलते जा रही है। अब उसमें बोलते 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 वो अगर ये बोल दे कि आप बेवकूफ हैं, तो उसको भी बोल देंगे कि यस यस यस। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब कोई बात करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किससे मुखातिब होते थे, तो कंप्लीट टर्न होते थे, आंखों की कनखियों से या गर्दन घुमा करके नहीं देख सकते। इसको 100% अटेंशन कहते हैं। बीवी के साथ खेल भी खेला जाए, टेबल टेनिस है, जगह है अल्लाह ताला ने तो खेलने के लिए वक्त। तीसरी लैंग्वेज जो लव की है वो गिफ्ट गिविंग है। हदीस में आ जाता है तहादु तहाबु, कि हदिया दो मोहब्बत को बरकरार रखने के लिए। गिफ्ट एक दूसरे को देने से मोहब्बत बढ़ती है,
खासतौर पर हस्बैंड एंड वाइफ की, हमने कब दिया? वो मेहर की रकम तय हुई थी, वो भी अभी तक दिया क्या नहीं दिया वो मालूम नहीं, और देना जरूरी भी नहीं समझा। कब गिफ्ट दिया? बोलते हैं कि हमारा सब तो तुम्हारे लिए है। नहीं, उसको वो भी एक लैंग्वेज है, उसको भी समझना है। उन्होंने लिखा है कि आमतौर पर मर्द हजरात को इनफ्रिक्वेंट, कभी कभी लेकिन एक्सपेंसिव गिफ्ट, जैसे घड़ी है, कोई कंप्यूटर है, मोबाइल है, जो भी है, तो वो दे तो उनको खुशी होती है। लेकिन औरतों को इसके मुकाबले स्मॉल बट फ्रिक्वेंट, छोटे से गिफ्ट, लेकिन वक्फे से, थोड़े थोड़े वक्फे से, रोज मिले, दो चार दिन में मिले, और वो पैसे की शक्ल में होना जरूरी नहीं है। ऑफकोर्स एक्सपेंसिव गिफ्ट तो हर औरत को पसंद है। अगर आप सोना चांदी, ये सोना या हीरे अगर दे दे, डायमंड दे दे, किसको पसंद नहीं आएगा? लेकिन वो जरूरी नहीं है उसके लिए। उसके लिए छोटी छोटी चीजें जैसे कार्ड है, फ्लावर्स है, फूल है, या आपने कुछ क्रिएटिव बनाया है कुछ उसके लिए, उसके लिए तो सारी दुनिया क्या है कि मेरे हस्बैंड को मेरी याद आती है, चाहे वो काम पे रहे, कहीं भी रहे, मेरे बारे में सोचता है। कहीं मार्केट में गया तो वो मेरे लिए कुछ लाता है, मेरे बारे में सोचता है, तभी तो लेके आता है। बस उसकी खुशी तो उसी के अंदर है। ऑफ कोर्स हमें सारे डेट्स भी याद रखना चाहिए, एनिवर्सरीज, ये सब मनाने को किसी ने नहीं कहा, और सवाब की नीयत से मनाने को तो किसी ने भी नहीं कहा, लेकिन उससे एक बॉन्डिंग, इमोशनल बॉन्डिंग ज्यादा होती है। तो हमेशा याद रखें और कॉम्प्लीमेंट दें। चौथी लैंग्वेज जो है वो एक्ट ऑफ सर्विस है, यानी कामकाज में हाथ बटाना। मर्द के लिए ये इम्पोर्टेंट लगता ही नहीं उसको। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना काम किया है ना, कि आटा गूंदा और अपने जूते बनाए और अपने कपड़े अपने हाथ से सिए, तो ये सब कर रहे थे तो महतर मोमिनीन क्या कर रहे थे, वो बैठे हुए थे? नहीं, इसका मतलब ये है कि वक्त अगर जरूरत पड़े तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सब करते थे, लेकिन रूटीन रोज नहीं करते थे, वो तो सब महतर मोमिनीन करते थे। मतलब ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऑर्डरिंग हस्बैंड नहीं थे, ये ले जाओ, वो ले जाओ, अभी तक क्या कैसे नहीं बनी, क्यों नहीं हो रहा, कुछ कमी ज्यादा थी उठा के फेंक दिए, वो बेचारी वो गुलाम की तरह आपके सामने खड़ी हुई है, थर थर कर रही है, पता नहीं क्या बोलते हैं, क्या करते हैं, क्या करते हैं, रिलेशन आप सलाम वाली जिंदगी नहीं है। और अगर मर्द हो सके तो पकाने में भी थोड़ी सी मदद करे, कुछ नहीं तो चाय कॉफी तो बना सकता है, अंडे उबाल तो सकता है, ऑमलेट तो बना सकता है। डोंट टेक फॉर ग्रांटेड। आदमी को ऐसा लगता है कि औरत घर के काम के लिए ही बनी हुई, उसका तो जिंदगी का मकसद ही है कि घर साफ साफ रखना, कपड़े लत्ते धोना करना और खाना पकाना, इसके लिए शुड नॉट टेक फॉर ग्रांटेड। इसलिए कभी कभी उसके अंदर हिस्सा अपना हाथ लगाना चाहिए। और औरतों को लगता है कि मर्द कमाने के लिए है, बस सब जिम्मेदारी उनकी ही है, कभी नहीं सोचती औरत, अप्रिशिएट नहीं करती कि भाई ये आदमी अपने पूरी कमाई मेरे हाथ में ला के दे देता है। अल्लाह करे कि ऐसा हो, ये सोचता नहीं, घर चलाने के लिए दे देता है, ये भी एक बड़ी बात है। तो हमको एक फ्रेंड की तरह रहना है, बेस्ट फ्रेंड्स फॉर लाइफ, हस्बैंड एंड वाइफ। सही एग्जाम कब होता है आदमी के लिए? जब बीवी बीमार हो जाती है। और औरत के लिए कब होता है? जब मर्द के पास, उसके शौहर के पास पैसे की कमी आ जाती है, बैंक करप्ट हो जाता है, तो सही टेस्टिंग होती है। बीवी बीमार हुई तो पता चलता है कि घर के काम काज कैसे करते होंगे, उसको उसकी कदर मालूम होती है। यार एक दिन बीमार होगी, काम करने वाली नहीं, तो देखो कैसे कपड़े पड़े हुए हैं, और घर में गंदगी वैसी है, बर्तन वैसे ही है, खाने का प्रॉब्लम, ये वो सब। और मर्द के पास किसी वजह से पैसा नहीं है, तो फिर बीवी का एग्जाम। और पांचवी लैंग्वेज फिजिकल टच। ऑफकोर्स आप सलाम पर्सनल हाइजीन कितना रखते थे? मिसवाक करते, जब भी घर में जाते तो पहले मिसवाक करते थे, ताकि गंदी बू ना आए मुंह से। आज हमारी हालत ऐसी क्या है, हम तो तैयार होते हैं और मेकअप करते हैं बाहर वालों के लिए, अल्लाह माफ करे, घर वालों के लिए नहीं होते। अब हमारी औरतों के पास तो वही समोसा की स्मेल और किचन की स्मेल, और मर्द हजरात के पास गुटखा और बीड़ी सिगरेट और पान, पता नहीं क्या क्या। और हमारे और आपके आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कच्ची प्याज भी नहीं खाते थे, लहसुन भी नहीं खाते थे, और हम तो बीड़ी पी करके, गुटखा खा के मस्जिद के अंदर दाखिल होते हैं, वो नमाज के लिए जाते हैं, हमारी फर्ज, और बस बैठे रहते हैं काउच पोटैटो, और हमारे पेट निकल रहे हैं। हमारे फिजिकल एक्सरसाइज होना चाहिए, फिजिकल फिटनेस भी होना चाहिए।
और ये एक बार की चीज नहीं है, ये कंटिन्यूअस स्टेट, डिफॉल्ट स्टेट में कभी भी नहीं रहता। हमें किसी कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए, एडजस्टमेंट करते रहना चाहिए, और ये जिंदगी भर की बात है। एक बार होगी शादी होगी, एक बार आई लव यू बोल दिया खत्म हो गया, ऐसा नहीं है, ये जिंदगी भर की बात है। और खासतौर पर अगर हस्बैंड और वाइफ दोनों काम कर रहे हैं तो उनके लिए लैंग्वेजेस तो सेम है, लेकिन घर के कामकाज में बांटना पड़ता है, इसलिए ज्यादा रियलिस्टिक होना चाहिए, फ्रैंक डिस्कशन करना चाहिए। हमारे डॉक्टर साहब एक अमेरिका गए तो वहाँ की स्टोरी सुना रहे थे कि वो एक डॉक्टर साहब के घर गए, उनका घर तो क्या था, एक पेंशन था, हस्बैंड वाइफ दोनों डॉक्टर थे, बहुत बड़े डॉक्टर थे, उनके पास दोनों के पास अपना अपना हेलीकॉप्टर था अपने हॉस्पिटल जाने के लिए, ट्रैफिक से बचने के लिए, वक्त बचाने के लिए हेलीकॉप्टर से जाते थे। तो जब हमारे डॉक्टर साहब जब गए थे तो उनसे बात हुई तो कहा कि मैं बहुत परेशान हूँ। कि क्या परेशानी की बात है, अल्लाह ताला का दिया हुआ सब कुछ है। कहा कि मैं, हम इस घर में बच्चे तो चले गए, मैं और मेरी वाइफ ही रहते हैं, दो ही लोग रहते हैं इतने बड़े घर में, और 6 महीने से हमारी बातचीत बंद है। डॉक्टर साहब ने बड़े ताज्जुब से पूछा, क्या बात हुई डॉक्टर साहब, ऐसे क्या? कुछ नहीं, बोले मैं हॉस्पिटल से एक दिन थका हारा वापस आया, मेरी बीवी भी आई थी, तो मैंने उससे कहा कि बेगम कॉफी बना दो। तो बेगम को एकदम गुस्सा आ गया कि मैं भी तो थक हार के आई हूं, मैं भी तो डॉक्टर हूं, कॉफी तुम बनाओ। बस इसके ऊपर से नोकझोंक हो गई और बात यहां तक पहुंच गई कि हम एक दूसरे से 6 महीने से बात नहीं कर रहे। क्या फायदा है वो घर का जिसमें सब चीजें हो और ये रिलेशन मजबूत ना हो हस्बैंड वाइफ का, और उसमें प्यार और मोहब्बत ना हो। तो दीन इसका नाम है, दीन जब आता है तो सारी खुशियों को लेकर के आता है, सारे रिलेशन को खूबसूरत बनाने के लिए आता है। ये बड़ा अच्छा किसी का मैसेज था, द ओनली एनिमल दैट अ लायन इज अफ्रेड ऑफ इज हिज लेडी लायन, यानी शेर को किसी से डर नहीं लगता सिवाय उसकी शेरनी से। यानी आप अपनी शेरनी से डर रहे हैं तो इसका मतलब आप भी शेर हैं, क्योंकि कोई बात नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। हाउ डू आई एक्सप्रेस, हाउ डू आई रिसीव, एक्सप्रेशन एंड रिसेप्शन कैन बी डिफरेंट। तो मेरी लव की क्या लैंग्वेज है जिसमें मैं बात करता हूँ, और मेरी रिसीव करने की क्या लैंग्वेज है, ये हस्बैंड वाइफ की अलग अलग हो सकती है। जैसे मिसाल के तौर पे हस्बैंड को वर्ड्स ऑफ अफर्मेशन बहुत अच्छे लगते हैं और वाइफ को गिफ्ट अच्छा लगता है या प्यार और मोहब्बत अच्छा लगता है, तो ये दोनों की लैंग्वेज क्या है वो समझना पड़ेगा। जब लैंग्वेज समझ के एक दूसरे को एक्सप्रेस करेंगे और रिसीव करेंगे तो ये रिश्ता और भी खूबसूरत हो जाएगा। अब यही रूल्स, वर्ड्स ऑफ अफर्मेशन, और दूसरा क्या है कि हदाया को देना, और एक दूसरे के काम में हाथ बटाना, क्वालिटी टाइम, ये और फिजिकल टच, ये सब चीजें जो लैंग्वेजेस हैं, ये पेरेंट्स के माँ बाप के लिए भी, अपने बच्चों के लिए भी है, रिलेटिव्स और फ्रेंड्स के लिए भी है, और प्रोफेशनल के लिए भी है। जिंदगी बहुत छोटी है, मैं अपनी बात को खत्म करता हूँ। यही धुन है तुझको रहूं सबसे आला, हो जीनत निराली हो फैशन निराला, तुझे हुस्न जाहिर में धोखे में डाला, क्या जिया करता है यूं ही मरने वाला, अजल ही ने छोड़ा ना किसरा ना दारा, अजल ही ने छोड़ा ना किसरा ना दारा, इसी से सिकंदर सफाते भी हारा, हर एक छोड़ के क्या क्या हसरत से धारा, पड़ा रह गया यूं ही ठाठ सारा, तुझे पहले बचपन ने बरसों खिलाया, जवानी ने फिर आके मजनू बनाया, बुढ़ापे ने फिर आके क्या क्या सताया, अजल मौत कर देगी तेरा बिल्कुल सफाया, जगह दिल लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं। इसमें से ये जो थोड़ा सा पीरियड है हमारा, ये जो जवानी का पीरियड है, अगर ये हमारा अच्छे से गुजर जाए अल्लाह रसूल की मोहब्बत में, अल्लाह रसूल को याद करते हुए और बीवी के हक को अदा करते हुए, हस्बैंड के हक को अदा करते हुए, तो हमारी पूरी जिंदगी बेहतरीन जिंदगी गुजरेगी। आओ हम सब मिलके अज़्म और इरादा करें कि ये रमज़ान के दिन है, इसमें हमारे अंदर कुछ चेंजेस आना बहुत आसान है, दिल नर्म है, शयातीन भी क़ैद में है, डिस्ट्रैक्शंस कम है, टीवी और मोबाइल का यूज़ कम है, हम अल्लाह से करीब हैं, लॉकडाउन की वजह से हमारे अंदर थोड़ी सी नरमी भी आ गई है। तो अगर हम सच्ची तौबा करें और अपने अंदर चेंजेस लाएँ तो हम इंशाल्लाह इस दुनिया को एक जन्नत का प्रीव्यू बना सकते हैं, हम जन्नत का नमूना बना सकते हैं, और आखिरत में बड़ी उम्मीद लगा सकते हैं कि इंशाल्लाह अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस में जगह देंगे। और अल्लाह करे कि हमारा रिलेशन हमारी वाइफ से ऐसा हो जाए कि दिल ये बोले कि जन्नत में भी हमको
यही वाइफ मिले। आज तो बोलते हैं कि हजरत जन्नत में यही मिलेंगी, अरे बाप रे, फिर तो क्या उनके चेहरे के एक्सप्रेशन ही चेंज हो जाते हैं, क्योंकि उसको समझा ही नहीं है, उसके साथ वैसी मोहब्बत की ही नहीं है। तो वैसी मोहब्बत करेंगे तो अल्लाह ताला दीन और दुनिया दोनों के अंदर कामयाबी देंगे। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। थैंक यू, जजाक अल्लाह खैर। جزاكم الله خير الجزاء في الدنيا والآخرة. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خیرکم خیرکم لأہلی، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہو. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں تم میں سب سے بہتر ہوں اس لیے کہ میں اپنے گھر والوں کے لیے تم میں سب سے بہتر ہوں. تو ہم گھر والوں کے لیے کیسے بہتر بنے، کیسے نفع والے بنے، ان سے کیسے محبت کرنے والے بنے، ڈاکٹر صاحب نے بھی تفصیل ہم کو سمجھایا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. ایک ضروری اعلان یہ بھی ہے کہ کل انشاءاللہ مفتی محی الدین صاحب جو اقرا اسکول کے صدر شعبہ اسلامیات ہیں، زبان کی حفاظت کے عنوان پر ہم سے مخاطب ہوں گے. سبھی حضرات ان کے بیان سننے کے لیے بھی اس گروپ سے جڑیں. انشاءاللہ لنک آپ کو سینڈ کر دی جائے گی اور سب احباب کو بھی اس لنک کو سینڈ فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. ڈاکٹر صاحب سے درخواست ہے کہ دعا فرمائے. مفتی صاحب ایک بات کہنی تھی. جی جی مفتی صاحب، روزانہ جو اناؤنسمنٹ ہو رہا ہے سر، لنک سیم رہتا ہے، لنک چینج نہیں ہوتا سر، از دا سیم لنک روزانہ جو سینڈ کی جاتی ہے، یعنی کون سے مخاطب ہوں گے، کون بیان کریں گے، تو سب کی لنک سیم ہوتی ہے. اس لیے اگر کسی تک میسج نہ پہنچے روزانہ کے اعتبار سے، تو جو پچھلی لنک ہے اس کے ذریعے بھی وہ اس گروپ سے جڑ سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب سے درخواست ہے کہ دعا فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اللہ خطاؤں کو، کوتاہیوں کو، لغوشوں کو معاف فرما. اے اللہ رحم کا، کرم کا، عافیت کا معاملہ فرما. اے اللہ پوری امت پریشان ہے، پوری انسانیت پریشان ہے، اے اللہ رحم کا معاملہ فرما. اے اللہ ہم سب اپنے گناہوں کے اوپر نادم ہیں، اے اللہ اپنی زندگیوں کو بدلنے کا ارادہ کر رہے ہیں، اے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما، اے اللہ بھرپور نصرت اور مدد فرما. اے اللہ ہمارے ہم سب کو مکمل توبہ کرنے کی اور سنسیئر توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما اور ہماری توبہ کو قبول فرما. اے اللہ ہمارے ایمان کو مضبوط بنا دے. اے اللہ ہماری نمازوں کو جاندار بنا دے. اے اللہ تیرے معرفت والا علم ہم سب کو نصیب فرما، تیری یاد 24 گھنٹے نصیب فرما، ہمارے اخلاق کو درست فرما، ہمارے رشتوں کو درست فرما، اپنے حق کو معاف کرنے والا بنا دے، جو گالی دے اس کو سلام کرنے والا بنا دے. اے اللہ جو ہم کو حق سے محروم کرے اس کا حق ادا کرنے والا بنا دے، جو رشتے ناطوں کو توڑے اس کو جوڑنے والا بنا دے. اے اللہ، اے اللہ ہمارے اندر للہیت والا جذبہ بھر دے. اے اللہ دکھاوے کے لیے کام کرنے سے ہماری حفاظت فرما دے. اے اللہ ہماری نیتوں کو درست کر دے. جان مال کے دھوکے سے ہماری حفاظت فرما. یہ ساری چیزیں آپ کی دیوی ہے مالک. اے اللہ آنے واحد میں چھن لینے کے لیے اوپر آپ سب خادر ہیں. اے اللہ یہ چھن جانے سے پہلے موت کے اوپر یہ سب چیزیں چھن لی جائیں گی. اے اللہ موت سے آنے سے پہلے اس کا صحیح صحیح استعمال کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے رمضان عافیت کے ساتھ گزار دے. اے اللہ ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو قبول فرما. اے اللہ جو پوری انسانیت پریشان ہے اس کے اوپر رحم فرما. جو بھوکے ہیں ان کے کھانے کا انتظام فرما. جو مقروض ہیں ان کے قرض ادائیگی کا انتظام فرما. اے اللہ ہم سب کی مکمل مغفرت فرما. اے اللہ اپنے وقت فکس وقت کے اوپر اے اللہ ایمان پر خاتمہ نصیب فرما. اے اللہ خبر کے عذاب سے ہم سب کی حفاظت فرما. حشر کے رسوائی سے ہمارے سب کی حفاظت فرما. بغیر حساب کتاب کے عرش کے سائے میں جگہ فرما. اے اللہ بغیر حساب کتاب کے جنت فردوس کا داخلہ آسان فرما. اے اللہ اپنا دیدار نصیب فرما. اے اللہ ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل کرم سے قبول فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب.
जज़ाकुमुल्लाहु खैरल जज़ा फ़ी दुनिया वल आख़िरा। हम डॉक्टर साहब का तहदिल से शुक्रिया अदा करते हैं और उम्मीद रखते हैं कि इंशाअल्लाह आइंदा भी वो हमारी रहनुमाई फरमाते रहेंगे। सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अश्हदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।